वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू अनदर लेक्चर। सो वी वर डन विद दीज सिक्स क्वेश्चंस। नाउ द सेवेंथ क्वेश्चन इज, देयर आर टू काइंड्स ऑफ क्लोथ मटेरियल्स फॉर द स्कूल यूनिफॉर्म्स। वी आर गिवन टू क्लोथ मटेरियल्स, वन फॉर द शर्ट एंड फॉर द ट्राउजर। ओके, सो इट्स बीइंग सेड दैट फॉर वन देयर इज द कॉस्ट of rupees 50 for 1 meter of shirt and the cost of rupees 90 for 1 meter of trouser. Okay, but there is one more thing, that for every 2 meter of the trouser material he buys 3 meters of the shirt. It means it is a ratio, 2 is to 3 is the ratio, and 2 is for the trouser and 3 is for the shirt. So we will say that we will just put a variable, that means the trouser material will be 2x and the shirt material will be 3x. Fine. Then he are selling the materials at the profit of this and this. Okay, students, and the total sale is this, and we have to find the trouser material. Sabse pehle we have to see that we got to know what to let. We are letting the shirt and trouser material with these ratios. For trouser it's 2x and for shirt it's 3x. Fine. Okay, so let's see here what I have written. Let the material purchase for trouser be 2x and the material purchase for shirt be 3x. Fine. Cost price जो हमने खरीदा शर्ट में, जो हम खरीदेंगे, द कॉस्ट प्राइस इज द थिंग जो हम खरीद रहे हैं, सेलिंग प्राइस जो हम बेचते हैं. ओके, एंड द कॉस्ट प्राइस ऑफ शर्ट मटेरियल इज रुपीज 50 पर मीटर्स, और ट्राउजर एंड फॉर ट्राउजर इट इज रुपीज 90 पर मीटर्स. फाइन, और एक और चीज बताई है, जो प्रॉफिट है शर्ट पे वो 12% का हो रहा है, और प्रॉफिट हमेशा सेलिंग प्राइस पे ही होता है. ओके, 12% का प्रॉफिट है, दैट मीन्स 12% मीन्स 12/100. ओके, ऑफ मीन्स मल्टीप्लाई, 50 मीन्स 50, तो यहाँ पे कैंसिल होके रुपीज 6 आ रहा है प्रॉफिट, किसका, शर्ट का. ठीक है, सो व्हाट विल बी द सेलिंग प्राइस. स्टूडेंट, सेलिंग प्राइस इज इक्वल टू कॉस्ट प्राइस प्लस प्रॉफिट. वी हैव स्टडीड इन दिस चैप्टर इन द क्लास 7-6. ओके, सो कॉस्ट प्राइस इज द, सॉरी, द सेलिंग प्राइस इज द कॉस्ट प्राइस प्लस द प्रॉफिट. ओके, सो द कॉस्ट प्राइस फॉर दिस वॉज 50 प्लस द प्रॉफिट इज 6, सो द आंसर इज कमिंग आउट टू बी 56. Now the profit on trouser material is 10% of the selling price, 10% of rupees 90. So it is coming out to be 9, and the selling price will be cost price plus profit. That means 90 plus 9, that the selling price is 99. So we got to know the cost prices, selling prices and the profits of the individual materials. Now according to question, the total sale is coming out to be 36,600. Okay, so that means what will be the total sale? That will be the selling price into the material, right? So for this, what is this, for this, sorry, trouser, it was 2x was the material and the selling price was 99, plus for the shirt it was 3x into the material was 56 is equal to itna, matlab itna hi profit, jo profit hua hai that was equal to this, because profit kya hua hoga, jitna humne cost price aur selling price ko सेल करके प्रॉफिट का पाया होगा. ओके, तो इट इज 198x प्लस 168x इक्वल 36600. सो फाइंडिंग आउट x, इट इज 100 प्लस 16, बट वी कैन टेक द अप्रोक्स वैल्यू एज 100. सो स्टूडेंट्स, अब हमें पूछा क्या था क्वेश्चन, अगर आप यहां तक सबको ठीक कर रहे हो बट यू डोंट नो व्हाट इज बीइंग आस्क्ड टू यू, द आंसर विल गेट रॉन्ग. ओके, सो ट्राउजर का पूछा है, तो हमें ट्राउजर के लिए देखना पड़ेगा, ट्राउजर के लिए 2x था, तो दैट मीन्स 2 इंटू एक्स, दैट मीन्स 200. ऐसा नहीं करना 3x कर दें, 5x कर दें या कुछ और कर दें, वी हैव टू सी द क्वेश्चन क्या पूछा है, और जो क्वेश्चन पूछा है उसमें हमने लेट चीज क्या की है, वेदर दैट वॉज x, 2x, 3x. ओके स्टूडेंट्स, सो द टोटल मटीरियल फॉर ट्राउजर इज 200 मीटर्स. Now the question number 8 is, half of the herd of deer are grazing in the field and 3/4 of the remaining are playing nearby, the rest are drinking water from the pond, find the number of deer in the herd. Okay, there is a crowd, there is a group of deer. Okay, let the number of deer in the herd be x. Total humne socha ki chalo let x kar dete hain. Now the deer grazing was half of that, half of this means 1/2 of this, that is 1/2 x. अब ये बोला गया है कि जो 3/4 ऑफ रिमेनिंग डेयर है दे आर प्लेइंग, तो पहले हम नियर रिमेनिंग डेयर निकालेंगे, तो हाफ एक पूरा था, इसमें से इन दो को सब्ट्रैक्ट करेंगे, मतलब 1 - 1/2 विल बी हाफ, दैट इज x बाई टू और 1/2 x, दोनों सेम चीज हो गई. नाउ इट्स बीइंग सेड दैट नंबर ऑफ डेयर प्लेइंग नियर बाय, जो डेयर नियर बाय खेल रहे हैं, दे आर 3/4 ऑफ रिमेनिंग, मतलब 3/4 ऑफ 1/2 x, right? 3/4 of this, so 3x into 3x, 4 into 2 is 8, so 3/8 x. Now according to question, it's being said that
नंबर ऑफ डियर जो लेफ्ट हो गए दे आर 9. ओके, दे आर ड्रिंकिंग वाटर सो दे आर 9. सो कितने मतलब जो है जो ड्रिंक कर रहे हैं वाटर, दे आर जो मतलब ग्रेज कर रहे हैं प्लस जितने खेल रहे हैं प्लस एक्स. ओके, इतने मतलब टोटल बच गए हैं ना, दैट मीन इन सबका प्लस करके होगा टोटल, क्योंकि टोटल तो एक्स है, उसमें से इतने एक काम कर रहे हैं, इतने दूसरे काम कर रहे हैं, इतने तीसरा काम कर रहे हैं, तो टोटल एक्स हो जाएगा. सो व्हाट वी विल डू हियर, वी विल टेक दिस टू द लेफ्ट हैंड साइड सो दैट वेरिएबल्स एक साइड पे आएंगे, कॉन्स्टेंट एक साइड पे. सो आफ्टर फाइंडिंग द एलसीएम, इफ यू डोंट नो हाउ टू फाइंड लेट मी हेल्प यू. इट वॉज 281, 21s आर 2, 24s आर 8, 21s आर 2, 21, 22, 21, 211, 22 आर 4, 42 आर 8 इज द एलसीएम. सो इट्स 4x प्लस 3x माइनस 8x इक्वल्स टू माइनस 9. 4 प्लस 3 इज 7x माइनस 8x अपॉन 8 इज इक्वल टू माइनस 9. 7x माइनस 8x इज माइनस x अपॉन 8 इनटू माइनस 9. माइनस माइनस विल गेट इरेज्ड, कैंसल्ड आउट. सो x विल बी 8 इनटू 9 इज 72. तो हमारे क्वेश्चन वाज द सेम दैट हाउ मेनी डियर आर इन द हर्ड. सो इट वाज x, सो द नंबर ऑफ डियर इन द हर्ड इज 72. जस्ट गिव इट अ प्रैक्टिस, यू विल डेफिनेटली कम टू नो हाउ इजी दीज क्वेश्चन आर.